हेलो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो है वो है इंटेक्स के वाटर टब पर। इसको हम लोग वाटर पूल या फिर इन्फ्लेटेबल वाटर टब भी बोलते हैं। जब भी आप लोग बच्चों की पार्टी के लिए कोई ऑनलाइन टब सर्च करते हैं तो आपको इंटेक्स का नाम सबसे पहले आता है और इसके ही टब ज्यादातर अवेलेबल हैं। सबसे ज्यादा जो लोग कंफ्यूज होते हैं वो इसके मेजरमेंट को लेकर कंफ्यूज होते हैं कि हमें 4 फीट का लेना चाहिए, 3 फीट का लेना चाहिए, 2 फीट का लेना चाहिए, कौन सा साइज सबसे बेस्ट रहेगा। मगर गाइज, जितने भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसमें आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग साइज मिलेंगे, इसलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि कौन सा साइज बेस्ट है। उसको पहले आप देखिए, उसके बाद आप इसको ऑर्डर करिए। तो देखिए, अब मैं आपको इसके साइजेस के बारे में बताता हूं। आपको 3 साइज देखने को मिलेंगे, एक तो 4 फीट का, एक 3 फीट का, एक 2 फीट का। अब आप देखिए इसमें ऑनलाइन में होता क्या है। ये आपको दिख रहा है 4 फीट, मगर इसका प्राइस है 785। आपको दिख रहा है 2 फीट, इसका प्राइस है 250 रुपए। तो हम क्या करते हैं, 4 फीट का ले लेते हैं और 2 फीट का छोड़ देते हैं। मगर इसमें आप ध्यान दीजिए कि इसका साइज है 61 इंटू 22 सेंटीमीटर और इसका भी साइज है 61 इंटू 22 सेंटीमीटर और दोनों ही इंटेक्स के हैं। ये देखिए, दोनों ही आपको इंटेक्स के मिलेंगे, मगर एक आपको मिलेगा 250 का, एक आपको मिलेगा 800 रुपए का। साइज सेम है, आप फिट पर ना जाइए, आप साइज देखिए। इसके बाद जो मैंने खरीदा है वो मैंने 3 फीट का खरीदा है। अब 3 फीट का साइज देखिए आप है 86 इंटू 22। 4 फीट का साइज कम है 61 इंटू 22, जबकि 3 फीट का साइज ज्यादा है 86 इंटू 22 और यह है 430 रुपए का। तो ये वाला मेरा है। तो आपने देखा कैसा वेरिएशन आता है प्राइस में। ये मुझे लगा कि आप लोग को बताना बहुत जरूरी है, ताकि आप लोग इसको कभी फिट से बाय मत करिए, हमेशा आप इसको सेंटीमीटर में बाय करिए। तो अब जल्दी से हम खोल लेते हैं अपने वाटर टब को। तो ये है हमारा वाटर टब। अब मैं आपको इसको फुला के दिखाऊंगा कि हम कैसे इसको फुला सकते हैं, कैसी है इसकी क्वालिटी और कितना है साइज में बड़ा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे फुलाते हैं अपने वाटर टब को। तो ये वाटर टब है, इसको फुलाने के 2-3 तरीके हैं। एक तो आप इसको मुंह से फुला सकते हैं। ये देखिए इतना बड़ा है। यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको। ये नोजल यहाँ पे 3 देके रखें, ये आपको दिख रहे होंगे 1 2 3। इसको मुंह से फुलाने का तरीका ये है कि इसको आप दबाइए ऐसे और फिर मुंह से फुलाइए, ठीक है। एक वैसे फुला सकते हैं, या फिर आप एक काम कर सकते हैं कि ये पंप ले सकते हैं मार्केट से। ये 40 से 50 रुपए का आता है, इससे बहुत अच्छे से फूल जाता है। अगर आपके पास कोई इलेक्ट्रॉनिक पंप नहीं है तो आप फिर ये ले सकते हैं। इससे कैसे फुलाते हैं देखिए। तो इस पंप को आप यहाँ पे इंसर्ट करिए ऐसे, यहाँ से आपको हल्का सा दबाना पड़ेगा, हल्का सा इसको आप प्रेस करें और फिर हवा भरना स्टार्ट करें। ये सबसे बेस्ट तरीका है हवा भरने का। तो इससे आपका मुंह भी दर्द नहीं करेगा और हवा भी जल्दी भर जाएगी। तो अब वैसे ही मैं इसके दूसरे पार्ट और तीसरे पार्ट में हवा भरते जाऊंगा। तो फ्रेंड्स, हमने इसको इतना पूरा फुला लिया है। अब मैं इसके नोजल सारे बंद कर देता हूँ। ये देखिए, ये मैंने बंद कर दिए नोजल। एक ये बंद किया, दूसरा, और ये बंद किया, तीसरा। अब जब आप इसके नोजल बंद करेंगे तो आप इसको अंदर इंसर्ट कर दीजिए ऐसे। ये दिख रहा है आपको, अंदर पूरा इंसर्ट हो गया। अब हमें फुलाना है लास्ट ये वाला। तो इसको भी मैं जरा पंप की मदद से जल्दी से फुला लेता हूँ। तो आपने देखा हमने इसको पूरा फुला लिया है। अब मैं आपको इसका साइज बताता हूँ एग्जैक्ट कितना है, ताकि आपको पूरा क्लियर हो सके। चलिए, तो जैसा कि आपने देखा, इसका साइज जो है, जो मैंने बाय किया था 86-25 सेंटीमीटर से 34 इंच और 10 इंच। एक्चुअल में कितना होता है ये मैं आपको दिखाता हूँ। बॉक्स पे लिखा हुआ है 86 सेंटीमीटर, मगर अगर मैं आपको नाप के दिखाऊं तो बाहर से है ये पूरा 82 सेंटीमीटर और अगर हम इसको अंदर से नापेंगे तो ये आता है 70 सेंटीमीटर। और अगर हम इसके डेप्थ की बात करें तो बॉक्स पे लिखा हुआ है 25 सेंटीमीटर, मगर जब आप इसको नापेंगे तो यह आएगा 20 सेंटीमीटर। तो पूरे में 5 से 10 सेंटीमीटर का वेरिएशन आता है। अगर अब इसकी क्वालिटी की बात करें तो इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही ड्यूरेबल है और ये बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। इस पे आप पूरा भरोसा कर सकते हैं और इंटेक्स का आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और देखते रहिए ABC आर्ट बैलून एंड क्राफ्ट।